जुकाम, खांसी और बीमार मरीजों की संख्या बढ़ी। ठंड के चलते लोगों की तकलीफें बढ़ी। बच्चों को निमोनिया के मामले सामने आए। बुखार के साथ जोड़ों के दर्द की शिकायतें बढ़ी। पलवल, पिछले 3 दिनों से पड़ रही हाड़ कांपने वाली ठंड के चलते जिला नागरिक अस्पताल में सर्दी, जुकाम, खांसी और बीमार होकर आने वाले मरीज आने लगे हैं। अस्पताल में रोजाना 150 के करीब मरीज आते हैं, जिनमें सबसे अधिक संख्या सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार व जोड़ों के दर्द की मरीजों की थी। गुरुवार से शुरू हुई हाड़ कांपने वाली ठंड के चलते लोगों की तकलीफें बढ़ गई हैं। इससे बच्चे और बुजुर्ग ठंड की चपेट में आने लगे हैं। इसमें बच्चों को निमोनिया के मामले सामने आ रहे हैं, वहीं बड़े और बुजुर्गों को जुकाम, खांसी व बुखार के साथ जोड़ों की दर्द की शिकायतें बढ़ रही हैं। नागरिक अस्पताल के आयुष विंग के डॉक्टर सतीश शर्मा ने बताया कि मौसम में आए अचानक बदलाव के कारण बच्चे व बुजुर्ग बीमार होने लगे हैं। अस्पताल में प्रतिदिन 100 से 150 मरीज जांच के लिए पहुंच रहे हैं। इसके साथ ही उनमें कफ की शिकायत और देखने को मिली है, जिससे मरीजों की संख्या प्रतिदिन बढ़ रही है। उन्होंने बताया कि मौसम के अचानक करवट बदलने से बच्चों में खांसी, जुकाम, निमोनिया और बुखार की शिकायत हो रही है। ऐसे में बच्चों को ठंड से बचाव के लिए उन्हें गर्म कपड़ों से ढककर रखना चाहिए और ठंडे स्थान से दूर रखना चाहिए। इसके साथ ही बच्चों में थोड़ी सी बीमारी भी शिकायत होने पर तुरंत डॉक्टर को संपर्क करना चाहिए, ताकि समय रहते उसका उपचार बेहतर तरीके से किया जा सके। इस कड़ाके की ठंड के चलते पुरुष, महिलाओं व बुजुर्गों में खांसी, जुकाम, बुखार व जोड़ों के दर्द के मरीज अस्पताल में आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि अस्थमा के रोगियों को इस मौसम में काफी सावधानी की जरूरत है। लोगों को अपनी दवाएं और एलर्जी कारक तत्वों से बचना चाहिए। जिन्हें धुएं से परहेज है, उसे पूरा बचाव करना चाहिए। अपनी दवाएं साथ रखनी चाहिए। भाप लेने और इनहेलर साथ रखना चाहिए। ठंड में हवाओं में घुले प्रदूषण से बचाव के उपाय करने चाहिए। बुजुर्गों को सुबह की सैर की जगह धूप निकलने के बाद सैर पर निकलना चाहिए। मैं डॉक्टर सतीश शर्मा, किस पोस्ट पे आयुष विंग का इंचार्ज हूँ, डॉक्टर सतीश शर्मा। हाँ, सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है, तो ऐसे में किस तरह के मरीज यहाँ देखने को मिल रहे हैं? अब ये हमारे आयुर्वेद की दृष्टि से हेमंत ऋतु चल रही है और इस टाइम पेशेंट हमारे यहाँ विशेष रूप से जोड़ों के दर्द वाले, अस्थमैटिक और इस तरह के खांसी के पेशेंट हैं, प्रतिशय के हैं, उस तरह के पेशेंट ज़्यादा हैं। तो रोज़ाना कितने मरीज आ जाते हैं? लगभग 100 से 150 तक की पूरी रहती है हमारी। अब छोटे बच्चे किस तरह से? छोटे बच्चे वैसे तो यहाँ हॉस्पिटल में छोटे बच्चों का अलग से है, बाकी जिसको आयुर्वेदिक लेना होता है तो उनके लिए हमारे यहाँ भी है परामर्श। क्या संदेश देना चाहोगे सर्दी के मौसम में आप लोगों को? संदेश ये है कि इस मौसम में ये आयुर्वेद की दृष्टि से इसमें गुरु स्नैक मधुर पदार्थों का सेवन ज़्यादा करना चाहिए। ठंड से बचाव के उपचार करने चाहिए। छोटे बच्चों की इम्यूनिटी कम रहती है, तो उनको ठंड से विशेष रूप से अच्छे कपड़े और पहना के रखें और ज़्यादा ठंड में इधर उधर ना ले जाएँ। 2 व्हीलर का इस्तेमाल करें तो बहुत सावधानी से करें, हेलमेट वगैरह रखें। और संदेश यही देना चाहते हैं कि आयुर्वेद की दृष्टि से अच्छा खान पान, इसमें जितना हेल्दी जो फूड है वो ले सकें। बड़े बूढ़ों के लिए अपने लहसुन वगैरह का सेवन रखें थोड़ा सा, जिससे उनका खून भी पतला रहता है, तो उसके दूसरी कार्डियक संबंधी